दोस्तों, इस वीडियो में आप बहराइच से मैलानी तक के सफ़र को देखेंगे। इस दौरान आप कई ऐसे दृश्य, रोमांचक तस्वीरों को देखेंगे जो कि आपका मन मोह लेंगी। और इस पूरी यात्रा में आपको कई सारी नदियाँ, जंगल दिखेंगे, कई छोटे बड़े स्टेशन दिखेंगे, बहुत सारे लोगों के रिव्यूज़ दिखेंगे। और यह यात्रा चूँकि एक बहुत ही उत्तर प्रदेश के अंदरूनी क्षेत्र से होकर गुजरती है, तो वहाँ की भाषा, संस्कृति, रीति रिवाज, सोच, ये सभी आपके समक्ष इस वीडियो में प्रस्तुत होंगी। इसके साथ ही घने जंगल में आपको इसमें 1 से 2 जानवर भी दिखेंगे। मैं इसमें झूठ नहीं बोल रहा, इसलिए क्योंकि ट्रेनों की आवाज़ से ही सुनकर जो जंगली जानवर होते हैं वो अपने अपने सुरक्षित स्थानों पर चले जाते हैं। फिर आपको इसमें बहुत सारी नदियाँ दिखेंगी, जैसे घाघरा नदी और शारदा नदी दिखेगी। और कई सारी ऐसी दृश्य दिखेंगे जो कि आपको काफ़ी अच्छा लगेगा। बहराइच से मैलानी तक तो बहुत सारे लोगों ने वीडियोस बनाई है, लेकिन ये एक एक्सक्लूसिव कंटेंट है, मैं ये दावा करता हूँ। दोस्तों, मैं आ गया हूँ बहराइच और यहाँ पर से मैं बहराइच मैलानी मीटर गेज ट्रेन से यात्रा करूँगा आज। और अभी ट्रेन आई नहीं है, 1 नंबर पे आएगी, तो आप लोग पूरी वीडियो को एंजॉय करें। ट्रेन स्टेशन पे लग रही है, यही ट्रेन जाएगी। आप देख सकते हैं इसमें लिखा हुआ है मैलानी नानपाड़ा सवारी गाड़ी और सब कुछ लिखा हुआ। गया हूँ अभी यहाँ पे मैलानी के लिए टिकट लेने के लिए। हमने मैलानी के लिए टिकट ले लिया है। दोस्तों, ट्रेन खुल चुकी है बहराइच से और यहाँ पे हम लोगों की जो यात्रा है वो स्टार्ट हो रही है। ये देखिए बहराइच रेलवे स्टेशन नजर आ गया।
दोस्तों हम लोग नानपाड़ा अराइव कर रहे हैं। ये देख सकते हैं कि इस तरीके से ये नानपाड़ा जंक्शन है और यहाँ पर से एक रूट नेपालगंज रोड की ओर चली जाएगी और ये जो सीधे है आप क्या ये चली जाएगी मैलानी के लिए, मैलानी की तरफ चली जाएगी। तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो में। दोस्तों हमारी ट्रेन मिहिनी पूर्वा आ चुकी है और यहीं के बाद से जो है फिर वो फॉरेस्ट एरिया स्टार्ट हो जाता है। तो मैं सोचा कि जो मेन कंटेंट है वो उस पर फोकस करना ज़्यादा सही रहेगा, इसलिए मैंने यहाँ पर से आप लोगों को वीडियो ज़्यादा दिखाई है जो कि आप लोग देखना भी चाहते हैं। नहीं तो ऐसे प्लेन लैंड तो हम सभी लोगों ने देखा है, तो यहाँ पर से आपको पूरा बढ़िया तरीके से एंजॉयमेंट मिलेगा।
दोस्तों अपनी ट्रेन ककारा रेस्ट हाउस पहुंच चुकी है और ये रहा यहाँ पर अराइवल। दोस्तों डिपार्ट कर रही है ककारा रेस्ट हाउस से अपनी मैलानी जाने वाली ट्रेन। तो हमारी ट्रेन अराइव कर रही है स्टेशन पे। दोस्तों अपनी ट्रेन खुल चुकी है। यहाँ बंदरों का शरारत पूरा लगा हुआ है। दोस्तों अपनी ट्रेन बिचिया में खड़ी थी और अभी बिचिया से चली है मैलानी की ओर। दोस्तों यहाँ भी हमें जंगली मिला है सांप।
từ đầu. दोस्तों हमारी ट्रेन मझौला से खुल रही है।
तो अपनी ट्रेन दुधवा से खुल चुकी है। पलिया कलां पहुँच रही है।
दोस्तों पलिया कला पहुंच चुकी है अपनी गाड़ी। दोस्तों हमारी गाड़ी अब खुल रही है पलिया कला से। गाड़ी लेकर कोरोना से लाइन छोटी अब उन्हें बड़ी हो गई तब हम पढ़िए ऊपर निकाह तुरंत तो कहता कि नहीं हम बताओ महिलानी से ऊपर के दोस्तों ये देखिए कैसा नज़ारा है, ये क्या है, ये देखिए पानी का पूरा ये हो रहा है, पानी का पूरा प्लांट है ये पलिया कला के आगे। नदी है, आप देख रहे हैं, काली नदी भी कहा जाता है। खाना तब हम बैठा रहती हैं मौका पर, जब हम वो बगल कर देती हैं दोस्तों ये है साता नदी, जिसको काली नदी के नाम से भी जाना जाता है। ये देख लीजिए
दोस्तों हमारी गाड़ी भीरा खेड़ी अराइव कर रही है। लेने जाए पीले भी बड़ी लाइन तार निकल तार निकल बिजली के तार दोस्तों हम लोग मैलानी पहुंच चुके हैं और यहाँ पे हमारा जो यात्रा है वो समाप्त होता है। दोस्तों मैलानी घुस रही है हमारी ट्रेन और ये देख लीजिए कुछ नज़ारा इधर। उधर ट्रेन खड़ी है, उसी ट्रेन से हमें वापस निकलना है और ये मीटर गेज साइड की तरफ ट्रेन जा रही है। दोस्तों उधर देख लीजिए वो मैलानी जंक्शन।
मैलानी पहुंच गया हूं और एक रेल ब्लॉगर के लिए इससे अच्छी बात क्या हो सकती है कि मैं यहां पे जो है वो कोलकाता गोरखपुर मैलानी जो कि पूर्वांचल एक्सप्रेस साथ रेक शेयर करती है, और इससे मैं अभी लखनऊ के लिए निकल रहा हूं। नहीं तो ऐसे मुझे आज रुकना पड़ जाता। तो बहुत खुशी है कि मुझे ये ट्रेन मिल गई। और अच्छा भी है, नरेश भाई का तो खैर ये छूट गया था। नरेश भाई गुस्सा भी रहे थे कि ड्राइवर सब अपना खाने पीने में लगे रहते हैं। ये बात सही है, ड्राइवर सब छोटी लाइन वाली के ड्राइवर अपना मन मर्जी चलाते हैं, कहीं पर भी उतर जाते हैं, खाने पीने लग जाते हैं। खैर अब यहाँ पर से लखनऊ निकलते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद। आपने अगर ये वीडियो पूरा देखा हो तो इस वीडियो को पूरा लाइक करें, अपना बहुत सारा प्यार दें। बहुत मेहनत से इस वीडियो को बनाया है, तो उसका रिज़ल्ट आप लोग दें तो बढ़िया रहेगा। जय हिंद, जय भारत।